क्या आपने कभी सोचा है कि हवाई जहाज का माइलेज कितना होता होगा? तो आपको बता दें कि बोइंग 747 900 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ता है और इस स्पीड पर हर एक किलोमीटर पर 12 लीटर का ईंधन खपत करता है। यानी एक घंटे में प्लेन 14,400 लीटर तो वही 12 घंटे में 1,72,800 लीटर ईंधन खपत करता है। क्या आप जानते हैं इटली के एक एयरलाइन कंपनी एलिटालिया एयरलाइन ने एक बार 2006 में टोरंटो टू साइप्रस तक के बिजनेस क्लास की कीमत को $3900 के बजाय सिर्फ $29 प्रिंट करवा दिया था और कंपनी अपनी गलती मानते हुए 2000 यात्रियों को इसी प्रिंट रेट पर यात्रा करवाया था, जिसके कारण कंपनी को $7.2 मिलियन का नुकसान झेलना पड़ा था।